अरे तुमने मुझे इतनी जल्दी क्यों बुला लिया? मेरे घर वाले शादी के लिए मान गए। अब तो हमारी शादी होके रहेगी। लेकिन बाबू तुम्हारे घर वाले? मेरे सिर्फ 2 छोटे भाई हैं। 2 भाई? नहीं नहीं नहीं, जब तुम उनको छोड़ोगे तभी मैं तुमसे शादी करूंगी। एक बार मिल तो लो। नहीं नहीं। अरे चलो यार। मुझसे तेरा कौन है? भाभी ये पैर छू। नमस्ते भाभी। बनाए कितने बहाने, तू जा कोई क्या भाभी आइए। जाने नमस्ते भाभी। लागे ये लो भाभी पानी तन जा, प्लीज। बीते गुजरे लम्हों की ये लो भाभी गर्मा गर्म चाय। पड़ पाती है दिल की सुर्ख दीवार। नहीं मैं दूंगा। नहीं नहीं मैं दूंगा। अरे नहीं मैं दूंगा। अरे मैं दूंगा। ये लो भाभी चॉकलेट। अरे नहीं नहीं भाभी है। अब बताओ, करोगे मुझसे शादी? सॉरी। अपने हो